बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इट्स अब्बास जाफरी फ्रॉम असास नेशनल स्कूल। टुडे इज 20th June 2020। आई होप यू विल बी फाइन एंड यू आर स्टडिंग एंड यू आर गेटिंग द बेनिफिट फ्रॉम द लेक्चर्स एंड यू आर प्रिपेयरिंग फॉर योर एग्जाम दैट इज हेल्ड राइटली आफ्टर योर वेकेशंस। So we are studying chapter number 1, Fundamentals of Chemistry, pre-9th. Today is lecture number 19. Dear students, in the previous lecture, we have studied about the significance of chemical formula, types of chemical formula, and discussed in detail about the empirical formula and molecular formula. And in the today's lecture, we discuss empirical formula as a long question, molecular mass and formula mass as a short, and we do example 1.2 and 1.3 in the following lecture. Dear students, this is the page number 12 of your textbook, and today we discuss on the long question of what is empirical formula and explain with examples. So dear student, this question is very important that examinational point of view, that what is empirical formula. So we discussed in the previous lecture that the simplest whole number, the simplest type of formula is empirical formula. It is the simplest whole number ratio of atoms present in a compound. So this highlighted text, so you can use as a definition. So you can write the definition, then empirical formula, and after that add a two lines as a point. The empirical formula of a compound is determined by knowing the percentages composition of a compound. However, here will be explained with some examples. और उसके बाद आप definition heading देंगे examples की. The covalent compound silica sand has simplest ratio of 1:2 of silicon and oxygen respectively. So first of all, you have to write the definition in this long question. Chemical formula are of two types. The simplest type of formula is empirical formula. It is the simplest whole number ratio of atom present in a compound. ये आप line नहीं भी लिखें, इसको आप cut कर दे line को बेशक आप, ठीक है ना? तो क्योंकि आप सिर्फ और सिर्फ एम्पिरिकल फार्मूला के बारे में बात कर रहे हैं, और इस फार्मूले एम्पिरिकल फार्मूले में दूसरा जो है वो फार्मूला आप का जिक्र बेशक ना करें, तो यहाँ से आप डेफिनेशन जो है वो यहाँ तक आप इसका एक पहला हेडिंग डेफिनेशन के साथ दे, फिर आप नेक्स्ट आते हैं एग्जाम्पल्स की तरफ. सो एग्जाम्पल्स है, एक सिलिका की सिलिकॉन डाइऑक्साइड की एग्जाम्पल है, एंड द सेकेंड एग्जाम्पल इज ग्लूकोज की, ठीक है ना? द सेकेंड एग्जाम्पल इज ग्लूकोज की, ठीक है ना? ग्लूकोज का फॉर्मूला बेसिकली होता है C6H12O6. तो आप देख रहे हैं कि इसमें से 6 कॉमन अगर निकालें हम, ठीक है ना? अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर देख लेते हैं कि C6H12O6, तो इसमें से आप कॉमन निकालें, ये हो गया इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला, और इधर से आप 6 कॉमन निकाल दें, 6 कॉमन निकाल दें तो ये हो जाएगा CH2O. दैट इज इट्स एम्पिरिकल फार्मूला. सो आई एक्सप्लेन द एग्जांपल ऑफ ग्लूकोज. ओके, सो मूव ऑन. एम्पिरिकल फार्मूला एंड आयनिक कंपाउंड्स, इसके ऊपर हम आज काफ़ी डिस्कस करेंगे कि. सो डियर स्टूडेंट, बेसिकली आयनिक कंपाउंड्स के अंदर एक चीज़ बार बार रिपीट हुई होती है, एक यूनिट को बार बार हमने रिपीट किया होता है. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आयनिक कंपाउंड्स छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स पर मुश्तमिल नहीं होते. आयनिक कंपाउंड डू नॉट कंप्राइज अबाउट द स्मॉल मॉलिक्यूल्स, सिंपल मॉलिक्यूल्स. They join together in a network structure. ये एक दूसरे के साथ network structure के तौर पर जुड़े होते हैं.
As I discussed earlier, the ionic compound exists in three-dimensional network forms. Each ion is surrounded by oppositely charged ions in such a way to form an electrically neutral compound. अब इसको मैं समझाऊंगा आपको थोड़ा सा. आई विल एक्सप्लेन यू. सो लुक एट दिस ब्लैंक पेज. सिंपल इज दैट दिस इज सोडियम पॉजिटिव आयन अटैच विद क्लोरीन, देन विद सोडियम, देन विद क्लोरीन, अगेन विद सोडियम, अगेन विद क्लोरीन, देन विद सोडियम एंड विद क्लोरीन. सो यू आर वॉचिंग दैट नेटवर्क स्ट्रक्चर आर फॉर्म्ड. Alternate positive and negative ions. So they form a network structure. And it is a electrically neutral compound because oppositely charged ion cancel their effect. So how can we write its chemical formula? Because in NaCl, the repeating unit is in this formula, in this structure, the repeating unit is this. NaCl again and again. So we can say that this repeating unit again and again is its formula because it is a simplest formula. So instead of counting all the sodium ions and all the chlorine ions, if we count that 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, these six and thousands and hundreds of sodium ions in this structure. So instead of writing all the sodium ions and all the chlorine ions in this structure, we just only consider a simplest whole number ratio, that is Na and Cl. And this is a repeating unit. इस structure में आप देखते हैं कि sodium chloride का जो compound है उसने बार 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 एक ही structure को दोहराया है, वो है NaCl. और ये पूरे structure के अंदर एक network की तरह बन गया हुआ, एक जाल की तरह बन गया. इसे आप मजीद भी आगे बढ़ा सकते हैं, Na plus and Cl minus plus Na plus. यहाँ से बढ़ाते जाएं आगे, आप बेशक इसको और increase कर लें, ठीक है ना, यहाँ से ले जाएं ऊपर. तो इस नेटवर्क या जाल नुमा स्ट्रक्चर में हमें ये पता चलता है, इन दिस नेटवर्क एंड नेट लाइक स्ट्रक्चर वी से दैट इंस्टेड ऑफ राइटिंग इट्स एक्चुअल फार्मूला वी शुड ओनली राइट इट्स रिपीटिंग यूनिट. हमें इसका रिपीट हुआ हुआ यूनिट जो है उसे लिखना चाहिए. एंड दैट रिपीटिंग यूनिट इज NaCl. सो हम इसको सिर्फ और सिर्फ इसके रिपीटिंग यूनिट को लिखेंगे. And that repeating unit is NaCl. So again, dear students, come to the page again. Empirical formula and ionic compound. This is heading I has given to this paragraph. The ionic compound exists in three-dimensional network forms. तो मैंने आपको वहाँ पे एक बकायदा से पेज के ऊपर ड्रॉ करके दिखाया three-dimensional network स्ट्रक्चर. ईच आयन इज सराउंडेड बाय ऑपोजिटली चार्ज आयन्स इन सच अ वे टू फॉर्म इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल कंपाउंड. चारों साइडों से पॉजिटिव और नेगेटिव आयन एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर रहे थे, ठीक है ना. अगर आप यहाँ पे देखें, इफेक्ट दे आर कैंसिलिंग आउट देयर इफेक्ट एज वेल एज द रिपीटिंग यूनिट इज NaCl. सो देर इज नो नीड टू राइट द एक्चुअल काउंटिंग एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स. Just write the simplest unit. Just take the simplest unit, and said is its empirical formula. So हमें ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि ionic compounds में कौन सा formula होता है, empirical formula होता है. Ionic compound में simplest formula ही लिखते हैं, ionic compound में हम दूसरा formula नहीं लिखते, क्योंकि वो formula एक तो लिखना बहुत difficult है, और जब एक चीज़ यूनिट बार बार रिपीट हो रहा है तो हम उसका कॉमन फैक्टर जो है, कॉमन यूनिट जो है, वो हम उसे लिखते हैं. उसके बाद आप एक हैडिंग दे दें. यू हैव टू गिव एन हैडिंग दिस लॉन्ग क्वेश्चन. डियर स्टूडेंट्स, आपको मैं बताता चलूँ कि हम यहाँ पे एम्पीरिकल फार्मूला का लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं. वी आर डिस्कसिंग द लॉन्ग क्वेश्चन ऑफ एम्पीरिकल फार्मूला. तो यहाँ पर फिर आप एक हैडिंग दे दें,
कि इस छोटे से हिस्से को जिसको हम एज अ एम्पिरिकल फार्मूला कंसिडर कर लेते हैं, जो बार बार रिपीट हुआ हो रहा होता है, उसे हम बोलते हैं फार्मूला यूनिट। ये एक अलहदा से मॉलिक्यूल की तरह यूनिट नहीं होता, बल्कि ये उस यूनिट के अंदर से हमने सेलेक्ट किया होता है कि ये हिस्सा बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये एक फार्मूला यूनिट है। तो हम कह सकते हैं कि एक फर्जी तौर पे द सिंपलेस्ट यूनिट टेकन एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एन आयनिक कंपाउंड, क्योंकि उसमें बार बार वो NaCl रिपीट हो रहा है, तो उसके हम छोटे से स्टार्टिंग वाले हिस्से को कह देंगे कि ये इस पूरे कंपाउंड में चीज़ रिपीट हो रही है, तो दैट इज़ कॉल्ड द फार्मूला यूनिट। इट इज़ डिफाइंड एज सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो ऑफ आयंस। तो ये आपने इसके ऊपर लाजमी वर्ड गौर करना है, आयंस एज प्रेजेंट इन द आयनिक कंपाउंड्स। सो इन अदर वर्ड्स, आयनिक कंपाउंड्स हैव ओनली एम्पेरिकल फार्मूला। तो जो मैंने यहाँ पे हेडिंग आपको शो की है एम्पेरिकल फार्मूला एंड आयनिक कंपाउंड्स, वो इसीलिए आपको मैंने शो की है। अब इसकी एग्जांपल है, आप यहाँ पे दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल फार्मूला यूनिट ऑफ कॉमन साल्ट कंसिस्ट ऑफ 1 Na+ एंड 1 Cl आयन एंड इट्स एम्पेरिकल फार्मूला इज NaCl। ठीक है जी। सिमिलरली फार्मूला यूनिट ऑफ पोटेशियम ब्रोमाइड इज KBr विच इज ऑल्सो एन एम्पेरिकल फार्मूला। सो आयनिक कंपाउंड्स ऑलवेज हैव एम्पेरिकल फार्मूला बिकॉज देयर नेटवर्क थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर। अच्छा, थ्री डायमेंशनल का मतलब ये है कि ये एक नेटवर्क स्ट्रक्चर की तरह शो होता है। अगर आप अपने टेक्स्ट बुक का, ये आपकी एक असाइनमेंट है कि टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 68, टेक्स्ट बुक का पेज नंबर आपने 68 देखना है, उसके ऊपर एक स्ट्रक्चर बना हुआ है एंड दैट स्ट्रक्चर इज स्ट्रक्चर ऑफ NaCl, और वो एक थ्री डायमेंशनल शक्ल है। थ्री डायमेंशनल शक्ल क्या होती है? एक क्यूबिकल शेप या एक ऐसी शेप जिसमें एक्स वाई जी तीनों कोऑर्डिनेट्स का, यानी कि लेंथ, विड्थ और डेप्थ, या उसको हम वॉल्यूमेट्रिकली अगर हम किसी चीज़ को देखते हैं तो वो हमारे पास कहलाती है थ्री डायमेंशनल। मिसाल के तौर पे वो इस तरह का पैटर्न बना होगा आपके पास, लाइक अ थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर। ठीक है ना, दैट इज अ थ्री डायमेंशनल पैटर्न वो आपके पास बना होगा। मैं आपको थोड़ा सा शो भी करवा देता हूँ। डियर स्टूडेंट्स, ये चैप्टर नंबर 4 है आपकी बुक का, दैट इज स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल्स। और इसके अंदर आप देखते हैं कि आप जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये आर्टिकल जो है वो किस जगह पे मौजूद है, तो इसका हम पेज नंबर 68 निकालते हैं। विल मूव ऑन पेज नंबर 68। And you will see this the structure of regular arrangement of Na+ and Cl ions in solid crystal of NaCl. Ionic compounds are made up of positively and negatively charged ions. Thus they consist of ion and not the molecules. ये देखें आप, तो ये पूरा एक structure है सारे का सारा, और इसमें repeating unit NaCl है। This repeating unit is Na एंड सी एल, ये नीचे उन्होंने आपको हाईलाइट भी किया हुआ, तो आप पेज नंबर 68 को ज़रूर देखिएगा। और जैसे ये एक थ्री डायमेंशनल डायग्राम का मैंने आपसे जिक्र किया था, ओके। तो ये आपने आप इसको एक एज अ लॉन्ग क्वेश्चन करना है, इसका है व्हाट इज एम्पिरिकल फार्मूला एंड एक्सप्लेन विद एग्जाम्पल्स। आगे हम आ जाते हैं, आगे हमारा टॉपिक था दैट इज मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो इसको आप एज अ शॉर्ट क्वेश्चन ही करें कि मॉलिक्यूलर फार्मूले की मैंने आपको कहा था कि इसकी डेफिनेशन करें, फिर रिलेशनशिप यहाँ से यहाँ तक इसका रिलेशनशिप है, और फिर ये आगे इसकी एग्जांपल है यहाँ तक। तो ये जो है वो ऑलरेडी हमने इसको किया हुआ सवाल, तो हम नेक्स्ट चलते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है ना, ये भी आप दे सकते हैं
हाइड्रोजन परऑक्साइड की, बेंजीन की और ग्लूकोज की। इसके अंदर ये इसका असल फार्मूला है, दैट इज़ मॉलिकुलर फार्मूला, इज द रियल फार्मूला, ठीक है जी। ये इसका असल फार्मूला है, ये वाले, ये थोड़ा सा मिसिंग है, ग्लूकोज सी एच टू ओ है, जिसका मैंने आपको स्टार्ट में करके दिखाया था। अच्छा, अब आगे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है मॉलिक्यूलर मास एंड फार्मूला मास। तो ये जिस तरह हमने एटॉमिक मास पढ़ा था, एटॉमिक मास के बारे में डिस्कस किया था हमने, मास नंबर और मास नंबर के बारे में डिस्कस किया था, एटॉमिक नंबर के बारे में, तो यहाँ पे है मॉलिक्यूलर मास एंड फार्मूला मास। तो ये एक सिंपल सी चीज़ है, मॉलिक्यूल्स के लिए यानी कोवलेंट कंपाउंड्स के लिए मॉलिक्यूलर मास होगा और आयनिक कंपाउंड्स के लिए फार्मूला मास होगा। ये आपने जहन में रखना है कि फॉर आयनिक कंपाउंड्स फार्मूला यूनिट्स एंड फार्मूला यूनिट्स हैव फार्मूला मास, मॉलिक्यूलर मास के लिए मॉलिक्यूल्स और मॉलिक्यूल्स के लिए मॉलिक्यूलर मास। किसी भी एक मॉलिक्यूल में जितने भी एटम होंगे उन सारों का मास इकट्ठा कर लेना है, उसे हम बोलते हैं सम ऑफ एटॉमिक मैसेज ऑफ ऑल द एलिमेंट्स प्रेजेंट इन द कंपाउंड। यानी कि अगर हम किसी भी एक मॉलिक्यूल के अंदर मौजूद तमाम एटम्स का मास को इकट्ठा कर लें तो दैट इज़ कॉल्ड मॉलिक्यूलर मास। द सम ऑफ एटॉमिक मैसेज ऑफ ऑल द एटम्स प्रेजेंट इन वन मॉलिक्यूल ऑफ अ मॉलिक्यूलर सब्सटेंस इज अ मॉलिक्यूलर मास। फॉर एग्जाम्पल, मॉलिक्यूलर मास ऑफ क्लोरीन Cl2 इज 71 amu। तो इसमें एक का होता है 35.5, ठीक है ना, 35.5 एक का होता है, तो ये टू टाइम्स दिया हुआ है, तो ये टू टाइम्स हो जाएगा, दैट इज़ इक्वल टू 71। amu इसका यूनिट होता है, एटॉमिक मास यूनिट, पहले भी आपको डिस्कस किया हुआ है। H2O का 18 किस तरह है, ऑक्सीजन का होता है 16, ठीक है ना, 16, और एक हाइड्रोजन का होता है एक, तो ये दो हैं, तो ये हो जाएगा 18। CO2 का 44 किस तरह है, कार्बन का होता है 12 और ऑक्सीजन के एक का होता है 16, तो ये हो गया 32, तो ये आंसर आ जाएगा 44, ठीक है ना। तो सारों का सम जमा करेंगे तो हमारे पास जो है वो आ जाएगा मॉलिक्यूलर मास। तो इसके लिए जो आपको कंपाउंड दिया जाएगा वो मॉलिक्यूल होगा, मॉलिक्यूलर मास कोवलेंट कंपाउंड होगा आपके पास, जो कंपाउंड आपको दिया जाएगा वो कोवलेंट कंपाउंड होगा, सिंपल सी बात है ये, ठीक है जी। यानी कि सम ऑफ एटॉमिक मैसेज ऑफ ऑल द एटम प्रेजेंट इन दिस इज कॉल्ड, तो ये आप रिमाइंड करके, इसकी एग्जांपल ही मैंने ये मिटा दी है लेकिन आप इसको दोबारा देख सकते हैं। बात एक सिंपल जहन में रखें, जब आप लेक्चर ले रहे होते हैं तो बार बार उसको रिपीट किया करें, तब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। ये तो बड़ा आसान तरीका है कि आपके पास एक चीज़ अवेलेबल है वीडियो, और उसको आप बार बार देखकर अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। पॉज कर दें और जो नोट्स हैं वहाँ से निकाल लें। अच्छा, इसके बाद अब एक सवाल है, कैलकुलेट द मॉलिक्यूलर मास ऑफ नाइट्रिक एसिड HNO3। तो यहाँ पे किताब वाले ने की हुई है, तो मैं आपको थोड़ा सा अपने आइडिया के तरीके से करके देता हूँ, ठीक है ना। सिंपल जो तरीकाकार क्या होता है, HNO3 उसने कहा जी HNO3 का आपने कैलकुलेट करना है, HNO3 का आपने कैलकुलेट करना है, यू हैव टू कैलकुलेट द HNO3 HNO3 का आपने मास कैलकुलेट करना है। तो इसका सिंपल सी चीज है, आप लिखें मॉलिक्यूलर मास ऑफ HNO3। H का है 1, तो यहाँ पे हम 1 लिख देते हैं, प्लस करें नाइट्रोजन का हमारे पास जो है वो 14 और ऑक्सीजन का 3 × 16 होता है, ठीक है ना। तो 1 प्लस 14 प्लस 48, ठीक है ना, तो 48 प्लस 1 49, 49 प्लस 10
59 प्लस 63 आ जाएगा, ठीक है ना। इनके यहाँ पे हम कर भी लेते हैं, 48 प्लस 14 प्लस 1, 8 और 4 12, 1 3 63, तो हम ले लेंगे 63 AM। ये हमने एग्जांपल कर दी, ठीक है ना। अब उसके बाद नेक्स्ट कहता है कि ये सेम देख लें, सिर्फ उसने ज़रा इसको लेंथ ही बनाया हुआ है तो मैंने आपको शॉर्ट करके दिखा दिया। अब उसके बाद वो कहता है कि कुछ ऐसे कंपाउंड भी होते हैं जिसके अंदर थ्री डायमेंशनल सॉलिड क्रिस्टल्स होते हैं, ठीक है ना। सम आयनिक कंपाउंड्स फॉर्म दैट दे फॉर्म थ्री डायमेंशनल सॉलिड क्रिस्टल्स आर रिप्रेजेंटेड बाय देयर फार्मूला यूनिट्स। तो उसकी हेडिंग होगी फार्मूला मास, वो यहाँ से लेके यहाँ तक होगी। ये स्टार्ट वाला इंट्रो के तौर पे लिख लें आप, ठीक है ना। सम आयनिक कंपाउंड्स दैट फॉर्म थ्री डायमेंशनल सॉलिड क्रिस्टल्स, ये एज अ इंट्रो के तौर पे लिख लें, और बाकी जो है वो क्या कहते हैं, ये आप इसको लिख लें जो है वो एज अ, फॉर एग्जाम्पल फार्मूला मास ऑफ सोडियम क्लोराइड इज़ 58.5 AMU एंड CaCO3 इज़ 100 AMU। ये बड़ा सिंपल है, मैं करके बता देता हूँ आपको, ठीक है ना। NaCl है सोडियम क्लोराइड, Na का बेसिकली NaCl, सो Na की वैल्यू होती है 23 और Cl की वैल्यू होती है 35.5। तो अगर आप इसको यहाँ कैलकुलेट कर लें, 23 प्लस 35.5, तो उसकी वैल्यू आ जाएगी 58.5 AMU। ओके डियर स्टूडेंट्स, और ये जो CaCO3 है कैल्शियम का 40 होता है, कार्बन का होता है 12, और ऑक्सीजन का फिर बताया आपको 3 × 16 हो जाएगा, 48 आ जाता है, तो ये टोटल 100 आएगा AMU। तो ये इस तरह कैलकुलेशन होती है। अब इसमें एक और एग्जांपल नीचे दी हुई है, ठीक है, वो है पोटेशियम सल्फेट की, K2SO4 का। तो इसका मैं यहाँ पे आपको कर देता हूँ वाइट पेज पे, K2SO4, ठीक है जी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फॉर्मूला मास ऑफ K2SO4। मैं जिस तरह लिख रहा हूँ ये इस तरह ही लिखना होता है, उन्होंने ज़्यादा डिटेल में लिखा हुआ है। तो पोटेशियम का 2 टाइम्स है वैल्यू, तो पोटेशियम की वैल्यू कितनी होती है जी, पोटेशियम की वैल्यू होती है 39, सल्फर की होती है 32, और ऑक्सीजन की होती है 4 × 16। तो ये हो जाएगा 9 × 2 = 18 और 2 × 3 = 6, ठीक है ना, 78 हो जाएगी वैल्यू, 32 प्लस ये हो जाएगी 64, तो ये आ जाएगी 174 AMU। कर भी देते हैं यहाँ पे, 78 प्लस 32 प्लस 64, 8 × 2 = 10 = 4 = 6, सॉरी 8 × 10 = 4 ये आ जाएगा 8 × 10 = 4 14 एंड 174, 1 कैरी आ जाएगा यहाँ पे, तो ये आ जाएगा 174 AMU। ओके डियर स्टूडेंट्स, आपने देखा यहाँ पे एग्जांपल नंबर 1.3। सो असाइनमेंट आज की ये है कि आपने एग्जांपल नंबर 1.2 एंड 1.3 को करना है, ठीक है जी। और उसके बाद आपने डेफिनेशन लिखनी है मॉलिक्यूलर मास की और फॉर्मूला मास की इसके अंदर से बना के। और मैं आपको, अगर आपने ज़्यादा करना है तो आप ये एम्पिरिकल फार्मूला वाला क्वेश्चन जो है इसको भी अपनी असाइनमेंट में लिख लें। तो आप ऐसा कर लें कि दो असाइनमेंट, आप असाइनमेंट इस तरीके से है कि एम्पिरिकल फार्मूला भी आपने सारा लिखना है, ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन, वो आप समझ लेंगे सैटरडे संडे तक आपके पास 2 दिन हैं, मंडे को भी आपके पास केमिस्ट्री के हवाले से ऑफ है। तो सैटरडे को आप कर लें व्हाट इज़ एम्पिरिकल फार्मूला, ठीक है, और उसके बाद आप संडे को ऑफ ले लें बेशक, और उसके बाद मंडे को आप ये जो है ना सवाल लिख लें मॉलिक्यूलर मास, ये शॉर्ट क्वेश्चन लिख लें मॉलिक्यूलर मास, और इसकी यहाँ पे
जो एग्जाम्पलें दी हुई हैं यहाँ पर, ये देखें, ठीक है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक ये मॉलिक्यूलर मास का लिखा हुआ है, और ये नीचे मैंने फार्मूला मास का लिखा हुआ है, और कुछ एग्जाम्पल्स लिखी हैं, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। तो एग्जाम्पल और डेफिनेशंस जो हैं वो आप मंडे को कर लें, और हफ्ते की डायरी आप कर लें, आपकी डायरी जो है हफ्ते की वो ये कर लें, एम्पिरिकल फार्मूला एक्सप्लेन विद एग्जाम्पल। तो इसका हम टेस्ट भी जो है ना वो नेक्स्ट लेक्चर में आपको बता दूंगा कि एम्पिरिकल फार्मूला का टेस्ट है। थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स, अपना ख्याल रखें, स्टे होम, स्टे सेफ, अल्लाह हाफिज़ फॉर टुडे।